बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टूरिज्म टीवी। फूड सीरीज़ में आज हम लेके आएंगे एक और फूड। और आज हम आए हैं इधर बेगोस्ट पे। बेगोस्ट जो है ना, बहुत अच्छा फूड होता है इनका। चलते हैं, लेके आते हैं फूड। खाना मैं ले आया हूँ, ये बेगोस्ट मतलब काफ़ी अच्छा है। तो ये आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या क्या है। ये सॉस, वाइट सॉस, ये भी सॉस, इतने ज़्यादा सॉस है साथ। और ये टिश्यू, ये देखें इसमें ये इसकी प्राइस जो है वो 38 है और उसकी प्राइस जो है वो 54 है। इसमें ये है, इसको ब्रेड को एग लगा हुआ है, एग के साथ फ्राई किया हुआ है। और ये चिकन है, ये काफ़ी स्पाइसी चिकन होता है। और ये फिश भी है साथ। और ये इनके फ्रेंच फ्राइज। और साथ में ये पेप्सी है। माइनस ओके, इधर रखो इसको। एक यानी कौन सी खानी है? या चलें जी, पहले ये ट्राई करते हैं। ये स्टिक है, स्टिक में अभी मैं चेक करता हूँ क्या है इसमें लगा हुआ। हाँ तो जाकर काफ़ी टेस्टी है। अभी फ्रेंच फ्राइज चेक करते हैं, केचप और मायोनेज़ के अलावा। मतलब जैसे पाकिस्तानी लोग खाते हैं वैसे स्पाइसी है और अच्छा टेस्ट है, बहुत अच्छा टेस्ट है। ये मसाला देखें, काफ़ी मसाला लगा हुआ है इसमें। और ये वाला चिकन चेक करते हैं, वाइट सॉस लगा के। बहुत मजे का, बहुत टेस्टी है। बहुत मसाला लगा हुआ है, तेज। अब ये येलो सॉस लगा के चेक करते हैं। आपने क्या खाना?
ट्राई करते हैं। नहीं, ये फिश है, बड़ी मजे की है। और ये ब्रेड टेस्ट करते हैं। मैं ब्रेड समझ रहा था, लेकिन ये चीज है, फ्राई की हुई है, पर मसाला लगाया हुआ है, एग वगैरह लगाया हुआ है। साथ में ये रोल मिला है, रोल चेक करते हैं। इसमें भी काफी चीजें मिक्स हैं। व्हाइट सॉस लगा के चेक करते हैं आप। ये चिकन चेक करते हैं, इनका चिकन ऐसे है। चिकन के ऊपर ये देखें, ये मसाला कैसे लगा हुआ है, पूरा भरा हुआ है मसाला, अंदर तक रखा हुआ है। चेक करते हैं ये येलो सॉस लगा के। सॉस जो है वो ये येलो कलर की, काफ़ी अच्छी टेस्टी है। मतलब इसका ऐसा टेस्ट है जैसे सऊदी अरब से मैंने हुमस काफ़ी खाया है, हुमस का टेस्ट है इसका। फ्रेंच फ्राई लगा के चेक करते हैं। थोड़ा सा कोला पी के जो है चेंज करते हैं टेस्ट। इसमें ये एक और है, ये वाइट है। जैसा आपने देखा होगा KFC में वाइट भी मिलता है और ब्राउन भी मिलता है। इसको भी चेक करते हैं इसका कैसा टेस्ट। पहले येलो सॉस लगाइए मैंने। बहुत मजे का, ये वाइट ज़्यादा मजे का है। इसमें ऑयल बिल्कुल कम है, लग ही नहीं रहा कि ये आग में फ्राई हुआ है। और वाइट सॉस लगा के चेक करते हैं। ये 2 स्टिक मिली थी इसमें, इसको एक स्टिक चेक करते हैं। आप भी करो, पहले ऐसे चेक करते थोड़ा। अब ये येलो सॉस लगा के चेक करो। बहुत मजे का। बेगोस का आपको हम बता दें कि ये सनाई के अंदर ही है। ये नई ब्रांच बनी है इनकी, और बहुत ही अच्छा जो है ना इनका फूड है, स्पाइसी होता है। ये रोड जो ऊपर से आ रही है, इधर से आ सकते हैं आप। 2 रोड आती हैं सिर्फ, एक ये है, दोनों तरफ से आप आ सकते हैं।